बिग रोस्ट में स्वागतम जनाते वेलकम। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। आजकल के छोकरा गिला ना चेहरा देखी के भालो पाते कुछ ना हमके तो आवाज से प्यार हो जाए। ए भाई टेके मैं एक बात बोले के चाहिला। अरे भाई बात में पगला नहीं होबे, एक बार जाके देखियो लेबे, यदि दू बिहन के ढाई निकल जाए तो कौन की करबे लाउड़ा। अच्छा আমি যদি তোকে उतना ভালো পাই যদি তুই আমার হাতে না পারলি তো दूसरा के তুই ঘাটা यदि उतना भालो पाए के अपना बना के नहीं पारले तो भालो पाए की झाट्टा फड़ा लाउड़ा। হাঙ্কে ন তোর হিংসা কোনো নাই লাগবে কি হাঙ্কে ন তোর হিংসা কোনো নাই লাগবে হাঙ্কে सिर्फ তোর साथ লাগবে जिंदगी भर खातिर। नहीं बोल रहे साथ नहीं लगी तो की साथ उकर संग घुमाए खातिर मांगते निकला लाउड़ा।